एक रहस्यमय जंगल था जहाँ दिन में सब कुछ सामान्य लगता था, लेकिन रात होते ही डर का साया छा जाता था। जैसे ही सूरज डूबता, सारे जानवर अपने अपने ठिकानों में छुप जाते। जंगल का एक अजीब नियम था, अगर रात में कोई तुम्हारा नाम लेकर बुलाए तो जवाब मत देना। एक दिन एक बंदर ने इस नियम को मजाक समझ लिया। रात को पेड़ पर बैठे बैठे उसे नीचे से आवाज आई, मोनू नीचे आओ। आवाज बिल्कुल उसकी माँ जैसी थी। जिज्ञासा में वह नीचे उतर आया। जैसे ही वह जमीन पर पहुंचा, उसके सामने उसका ही दूसरा रूप खड़ा था। वही चेहरा, वही आंखें, लेकिन मुस्कान डरावनी थी। अगली सुबह बंदर वापस अपने दोस्तों के साथ था, लेकिन अब वह पहले जैसा नहीं रहा। वह हंसता नहीं था, उसकी आंखों में अजीब खालीपन था। धीरे धीरे जंगल में और भी जानवर बदलने लगे। जो भी रात में आवाज का जवाब देता, वह अगले दिन लौटता तो था, लेकिन पूरी तरह बदल चुका होता। एक बूढ़े कछुए ने गौर किया कि बदले हुए जानवर अपनी परछाई से बचते हैं। एक रात उसने सच्चाई जानने की ठानी। जब आवाज ने उसे बुलाया, उसने हिम्मत करके जवाब दिया। तभी उसके सामने उसका ही अंधेरा रूप आ गया, जिसकी आंखें पूरी काली थी। उसने कहा, हम हमेशा से यहाँ थे, बस अब हमें जगह चाहिए। उस रात के बाद जंगल पूरी तरह बदल गया। हर जानवर को हर समय कोई ना कोई उसके नाम से बुलाने लगा। धीरे धीरे असली और नकली का फर्क खत्म हो गया। कहते हैं, आज भी अगर कोई उस जंगल में रात को जाए और आवाज का जवाब दे दे, तो अगली सुबह वह लौट तो आता है, लेकिन कोई नहीं जान पाता कि वे असली हैं या उसका अंधेरा रूप।